अपना संतान के सुख से वंचित है। अब बहनें संपर्क करी विंध्य क्षेत्र के विख्यात पहिल टेस्ट ट्यूब बेबी सेंटर से। महिला से संबंधित कोनो गंभीर समस्या के खातिर संपर्क करी प्रतिदिन पुराना तीर्थ मेमोरियल अस्पताल कुटेही रीवा। कहा थे ना जब सैया भय कोतवाल तो अब डर काहे का। रीवा में पहरेदारी के एक ऐसा नमूना सामने आवा है जहां पहरेदारों सोए रहा है और पहरेदारी करावे वालों सोए रहा है। का अपना पंचे कबो दिखे हैं कि रीवा पुलिस के एक ऐसा पहरेदारी जहां डायल 100 वाहन में जो है खर्राटा मारत नजर आए पुलिसकर्मी और ड्राइवर। वीडियो सोशल मीडिया में तेजी से होगा वायरल। तो विंध्य क्षेत्र के ये पहल बघेली न्यूज चैनल में हम कनिष्ठ तिवारी अपना पंचन का सभी जनन का प्रणाम करी थे और शुरुआत करी थी पूरी खबर के, जहां प्रपंच बता दी रीवा मध्य प्रदेश पुलिस में भर्ती कुछ पुलिसकर्मी के कारनामा अक्सर उजागर हो रहा थे। ताजा मामला रीवा जिला के बैकुंठपुर थाना क्षेत्र के अंतर्गत हरदी मोड़ बीट के आए। यहाँ पर अपने पॉइंट में तैनात पुलिसकर्मी के डायल 100 वाहन के अंदर ड्राइवर और ऑन ड्यूटी पुलिसकर्मी खर्राटा मारत कैमरे में कैद हो गए। वही ड्यूटी में तैनात पुलिसकर्मी और ड्राइवर के गहरी नींद में सोबे की वीडियो सोशल मीडिया में तेजी से वायरल हो गया। वीडियो वायरल होने के बाद पुलिस अधीक्षक के द्वारा जांच कई के कार्यवाही करे के बात कही गई। अपना बच्चे बता दी कि पूरे मामला में पुलिस अधीक्षक विवेक सिंह के द्वारा कहा गया कि सोशल मीडिया के माध्यम से जो ये वीडियो है ओकर जानकारी प्राप्त भई ही और वीडियो सोशल मीडिया में वायरल है। वीडियो कब क्या है एक जांच कराई जी, अगर केहू की गलती पाई जी तो कड़ी से कड़ी कार्यवाही कीजिए। पुलिस अधीक्षक के द्वारा कहा गया कि अपने कर्तव्य का ठीक ढंग से पालन न करे वाले अन्य पुलिसकर्मी का संदेश दीजिए और उनके द्वारा कहा गया कि ड्यूटी के समय काफ़ी ज़्यादा है लेकिन वो समय में अपने काम का करयू का है, जनता के सुरक्षा करे का है और डिसिप्लिन के पालन करे का है। तो सुनी पुलिस अधीक्षक महोदय के पूरा बयान। आप अपने परिवार के रखब बहुत ख्याल। धन्यवाद, प्रणाम। सर ये हरदी मोड़ के पास 100 नंबर वाहन में पुलिसकर्मी और ड्राइवर दोनों सोते हुए दिखाई दे सामने। हाँ, एक वीडियो आपके माध्यम से पता चला है कि हरदी मोड़ पे एक डायल खड़ी थी, उसमें जो ड्राइवर और जो पुलिसकर्मी थे उनका सोते हुए वीडियो बना हुआ है जो कि वायरल है और इसमें देखा जा रहा है और कब का घटनाक्रम में सही चीज़ों देखते हुए और अगर गलती पाई जाती है तो उनके खिलाफ कार्रवाई भी की जाएगी। सर अन्य पुलिसकर्मियों के लिए कोई संदेश भी देना चाहेंगे? सभी के लिए संदेश है पुलिसकर्मियों के लिए कि निश्चित रूप से ड्यूटी आवर्स ज़्यादा है लेकिन हमको उसी ड्यूटी आवर्स में हमको काम करना है और जनता की सुरक्षा और करना है और सुरक्षात्मक माहौल बनाना है और अपने जो हम क्रियाकलाप है उसमें डिसिप्लिन का पालन करना है। तो हमको ये ध्यान रखना है।